ये कहाँ आ रहा है यार? ये देखो क्या है यार, ये क्या है यार? ये हाईवे है डगोटा का। अच्छा जहाँ पे ये राजा जी का ढाबा है। अच्छा। जब हम खाते पीते हैं, आराम करते हैं, मैच। हेलो गाइज, मैं हूँ समीर चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ट्रैवलर समीर। तो गाइज कल का व्लॉग आपने देखा होगा, एंजॉय भी करा होगा। तो आज है दूसरा दिन और कल मैंने बोला था व्लॉग डेली डालूंगा, तो उसी कोशिश में लगे हुए हैं। तो अभी हम निकले हैं घर से अपनी कार में, कार को वॉश करा लिया। लेकिन आज का व्लॉग जो है ना प्योर मोटो व्लॉग होने वाला है गाइज। हेलमेट से पहचान लो कौन सी बाइक होगी मेरे पास। और इसका जो व्लॉग है जी 900 पे होगा गाइज। व्लॉग जो है होने वाला है इस मॉन्स्टर पर। ये मॉन्स्टर देख लो आप यार, इस मैड मशीन जो पहले आती थी ना वो पूरी रात थी, लेकिन अब इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स आगे हुए हैं। तो भाई देखो गाड़ियाँ कितनी प्यारी लग रही हैं यार, मज़ा आ जाता है यार ये चीज़ें, ये सेटअप देख के। ये सिद्रा वाला व्लॉगर है और अभी भी सिद्रा जाने का बोल रहा है। मैं इसको बोल रहा हूँ कहीं और चलेंगे आज। कहाँ चलना है? इसी जगह पे चलेंगे कहीं आज भी। चलो ठीक है, चलते हैं। ठीक है, तो अभी मैं सक्षम की बाइक लेके जाऊंगा और सक्षम जो है थार लेके जाएगा। सो अभी फिलहाल गाइस भाई गाड़ी लेके जा रहे हैं अपनी जगह, हेलमेट डाल रहे हैं अभी पूरा प्रॉपर तरीके से। सेटअप देखो, मोटो व्लॉग कर रहा हूं और सेटअप देखो भाई का। ये प्रो यूट्यूबर है, इनका सेटअप। आप भी प्रो ही हो, ठीक है, हमसे पहले क्या आप राइड कर रहे हो, ठीक है ना। कैसा लग रहा हूँ? एक नंबर सेक्सी, दो आंखें लग रही हैं ऊपर कि यहाँ से खुल जाएगा यहाँ से। ठीक है भैया, आप लेके जा रहे हो? हाँ यार, आज आपकी बाइक चला रहा हूँ, होप कि अच्छे से हो जाए सारा और आराम से। मैं थोड़ा और सब कुछ ऑफ किया हुआ मैंने। अच्छा, और नहीं कोई मसला नहीं, हम व्हीलियाँ थोड़ी मारते हैं यार। हम सक्षम मनास थोड़ी है यार, हम सक्षम मनास नहीं है भाई। तो भाई से चाबी लेना भूल गए। भाई ने चाबी निकाल के रखी थी। भैया मारेंगे प्लीज, फ्लाई बाय मारते जा रहा है। क्या मारना है? स्पीड में खींच बच्चा बोल रहा है भाई फ्लाई बाय मारो। भैया फ्लाई बाय मारते जा रहा है। बिल तो भाई मजा आ गया यार, बहुत ही राह गाड़ी है यार। 10R जो है ना, 10R का अपना मजा है यार, Z900 का अपना मजा है। और ये जो Z900 2023 आई है ना, तभी मैं सोचूं यार सक्षम इतनी व्हीलियां कैसे मारता है यार। बहुत ही राह मशीन है, राह पावर है इसमें पावर कम है बट राह है यार, एकदम से उठती है गाड़ी आगे से। अभी मैं जब खींच रहा था ना गाड़ी को, तो गाड़ी उठ रही थी ऐसे। और मज़ा आ रहा है यार, खींचने में मज़ा आ रहा है, बहुत ही मज़ा आ रहा है यार इसमें। यार 10R से ना, 10R जो है, 10R अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है यार। इसको आप मैनोवर जो है ना बहुत अच्छे से कर सकते हो ट्रैफिक में, जितनी मर्जी अच्छी स्पीड में हो। और 10R जो है वो हाइपर मशीन है यार, वो बंदे को सपनों की दुनिया में लेके जाती है। बट ये यहाँ पे कुछ सीन हो गया है भाई, यहाँ पे कुछ सीन हो गया है, पता नहीं क्या हुआ, कोई मूवमेंट है। तो गाड़ी है अभी, सब कुछ ऑफ है यार। ये देखो बंदा व्हीलियां मारता है, सब कुछ ऑफ रखा है, ट्रैक्शन व्रैक्शन सब ऑफ रखा है। तो अभी चलेंगे अपना नगरोटा साइड, देखते हैं क्या रहता है, कैसा रहता है। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो गाइस, अपने मोटो व्लॉगर्स को सपोर्ट करो। जम्मू में मोटो व्लॉगिंग का बहुत क्रेज़ है। कोई बड़ा VIP बंदा आ रहा है यार। भाई आई थिंक गवर्नर की मूवमेंट है। भाई की गाड़ी है सक्षम मनास यूट्यूब चैनल, अपना चैनल है ट्रैवलर समीर। और निकलेंगे अपने सिद्रा की साइड पे, लेकिन हम जो है जाएंगे नगरोटा, सिद्रा नहीं जाएंगे। अगर किसी ने पकड़ा तो देखते हैं। आजकल सुपर बाइक्स पे चलान वलान का बड़ा सीन चल रहा है। तो भाई व्लॉग को लंबा खींचने की कोशिश करेंगे। सारे भाई हमें बोलते हैं यार छोटे छोटे व्लॉग करते हो गाइस। अभी तो हमारी शुरुआत है मोटो व्लॉगिंग की, हो सकता है अच्छे व्लॉग हम करें आगे। कुछ लोग ऐसे होते हैं गाइस कि एकदम ना डम्ब होके चलते हैं रोड पे। वो कहते हैं यार अगला स्पीड में, हम तो आस्ता स्लो चल रहे हैं, लेकिन यार ये ऐसा होता नहीं है।
मैं मानता हूँ कि आप लोग स्लो चल रहे होगे, कोई ना कोई स्पीड में आ रहा होगा, लेकिन इस बात की कितनी गारंटी है कि जो स्पीड में आ रहा है उसकी ब्रेक लग जाएगी, या आपके आस्था चलने से हो सकता है उसकी जान चली जाए। तो यार जब भी रोड पे चलो भी रिस्पॉन्सिबली चलो। भाई आज मोटो व्लॉग करने में जो मज़ा आ रहा है ना, तो इतना एक्चुअली 10R जब थी तब भी मैंने इतना मोटो व्लॉग इतना एंजॉय नहीं करा जितना मैं Z900 पे कर रहा हूँ यार। ये देखो ये कहाँ आ रहा है, ये कहाँ आ रहा है यार। भाई 2 व्हीलर है, बेशक 50 लाख का होगा, नहीं लगती ब्रेक किसी टाइम पे। मेरे भाइयों जो भी गाड़ी चलाते हो तुम लोग देखो यार, 2 व्हीलर की रिस्पेक्ट करो यार। एक बंदा 2 टायर पे अपनी जान लेके चल रहा है, बेशक 50 लाख की है, बेशक जितने मर्जी इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स होंगे, लेकिन यार 4 व्हीलर तो 4 व्हीलर ही है। अगर थोड़ा सा भी रिस्क होगा, थोड़ा सा भी इंगेज होगा, बट अपनी जान जो है ना बचने के मैक्सिमम चांस है। बट 2 व्हीलर अगर थोड़ा सा बंदा ही डर गया ना, तुम ना ही बजे उसके साथ, तब भी गया यार। और भाई चेक करो व्यू यार, और ये देखो व्यू यार, जम्मू कश्मीर जन्नत है यार। 150 तो गाड़ी ऐसे जाती है जैसे कुछ है ही नहीं इसके लिए। भाई चेक करो यार, व्यू चेक करो मेरे भाई, व्यू चेक करो यार, कितना मज़ा आ रहा है भाई। आप लोगों को मैं बता नहीं सकता कितना मज़ा आ रहा है बाइक पे। और जो मोटो व्लॉग है ना भाई, आज कमेंट करके बताना कैसा लगा। मैं बहुत प्रोफेशनली तरीके से मोटो व्लॉग आज कर रहा हूँ, और होप कि आप सब लोगों को पसंद आएगा। अच्छा सा एशिया लेवल का एक जू बन रहा है यहाँ पे, और जब बन जाएगा तब आपको यहाँ पे लाएंगे यार। भाई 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 जाने दे यार, यार प्लीज़। जम्मू का IIT जो है गाइज, ये देख लो पूरा अपना IIT देखो कितना बड़ा कैंपस बना है। जो लोग बाहर से देख रहे हैं उनको, और जो प्रिपेयर कर रहे हैं IIT के लिए, अगर उनको जम्मू IIT मिलता तो इस ब्लॉग में देख लेना आप। ये इस टाइप का कुछ कैंपस है और इस टाइप की कुछ जगह है। तो भाई बहुत मज़ा आ रहा है यार। हम आ चुके हैं इस टाइम नगरोटा, और यहाँ कुछ थोड़ा बहुत बैठेंगे, सक्षम का वेट करेंगे। और गाड़ी देखो यार क्या है भाई, ये मशीन बिल्कुल नहीं डराती है। अपनी 10R जो है ना डरा देती है, हाइपर मशीन है। अगर आपको 390 से जो शिफ्ट करना है ना, तो इस मशीन पे जो है आप शिफ्ट करो। हाँ जी भैया, भैया कुछ बोल रहे हैं यार। वधिया सर वधिया, आप सुनाओ। ओ जनाब ਤੁਹਾਡਾ फोटो आ रहा है कैमरे च, तुसी जो कहना दुनिया नू कह दियो, खुल के कह दियो। मैं किस बारे फोटो खींचोगे? जो मर्जी बोलो, जो दिल में आए बोल दो। ये हाईवे है नगरोटा का। अच्छा यहाँ पे जो राजा जी का ढाबा है, अच्छा। जहाँ हम खाते पीते हैं, आराम करते हैं, मैश और आराम करते हैं, और बहुत ही मजा आता है यहाँ पे। तो भाई यही है जिंदगी, ये भाई एंजॉय कर रहे हैं। हमारा है सक्षम मनहास, सक्षम मनास। बिल्कुल जी, हम भी हमारे मनास यहाँ पे हैं, वो वहाँ पे दुमाना पे। अच्छा हाँ बिल्कुल, वो दुमाना पे है, वो क्या नाम से हमारे मनास साहब, अच्छा हमारे डिस्ट्रीब्यूटर थे। क्या बात है सर, बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। जो ठीक है सर, एंजॉय। भाई ये क्या है यार, ये देखो क्या है यार, ये क्या है यार भाई, देखो यार, देखो देखो मगर प्यार से। तो गाइस दिखा देता हूँ आपको बाइक अच्छे से। Z900 2023 मॉडल, ये एरो का जो है स्लिप ऑन लगा है, और ये गाड़ी के ऊपर जो है ना थोड़ी क्रैश भी हुई थी एक टाइम पे, तो ये अपने इंजन कवर वगैरह भाई ने लगवा रखा है। फोर्क प्रोटेक्टर लगा के रखे हैं, फ्रेम स्लाइडर भाई ने लगा के रखे हैं, स्लिप ऑन लगा के रखा है, एग्जॉस्ट एरो का, और DB किलर जो है हटा के रखा है। तो गाइस चलते हैं थोड़ा सा आगे। पावर जो है फुल रखा है भाई ने। ये जो कर्व है ना, इसमें लीन करने का मज़ा जो है ना वो 10R पे ज़्यादा आता है। नेक्ड बाइक जो है वो इतनी लीन करने का मज़ा नहीं है, क्योंकि यार नेगडी होती है, कितना लीन कर लोगे इसको आप। और दूसरा भाई ने जो है पूरा फुल मोड रखा है, पूरी राह बनाई हुई है गाड़ी, सारे ट्रैक्शन सब ऑफ है। और भाई चेक करो,
राइड करने में जो फील है ना, जो मज़ा है ना, वो ऐसे ही मौसम में और ऐसी जगहों पे आती है। तो भाई चेक करो कैसी लग रही है बाइक। आपको थोड़ा आवाज़ सुनाता हूँ यार एग्जॉस्ट का। भाई एरो का जो है ना, स्लिप ऑन का एग्जॉस्ट सुनो। तो व्यू आज की राइड बहुत ही प्यारी रही। आप सब बोल रहे थे मोटो व्लॉग करो, मोटो व्लॉग करो, मोटो व्लॉग करो। तो गाइज हमने आज किया इस प्यारी सी मशीन पे मोटो व्लॉग। तो आज के व्लॉग में इतना ही। तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ और अच्छे और प्यारे व्लॉग देखने के लिए। गाइज कमेंट करके बताना कल आपको मोटो व्लॉग चाहिए 10R पे या कल थार पे आपको व्लॉग चाहिए पूरा। इसकी जो नज़रें हैं ना गाइज, देखो सीधी दिल पे उतरती हैं यार। बहुत ही प्यारी मशीन है। तो आज का जो व्लॉग था उसको यहीं करते हैं एंड।